एनिमल्स नेम यानी जानवर का नाम। तो 5 जानवर का नाम। पहला एलिफेंट, ELEPHANT, एलिफेंट मतलब हाथी। डॉग, DOG, डॉग मतलब कुत्ता। DEER, डियर, डियर मतलब हिरण। LION, लायन, लायन मतलब शेर। MONKEY, मंकी, मंकी मतलब बंदर। बर्ड्स यानी पंछी। तो बर्ड्स नेम 5 बर्ड्स नेम। पहला PIGEON, पिंजन, पिंजन मतलब कबूतर। PARROT, पैरोट, पैरोट मतलब तोता। SPARROW, अस्पारो, अस्पारो मतलब चिड़िया। CROW, क्रो, क्रो मतलब कौवा। OWL, आउल, आउल मतलब उल्लू।